ये है जमीन के नीचे से आने वाली मौत, इसीलिए तो मुझे बहुत पसंद आई इसके शिकार करने की टेक्निक। इस शानदार मकड़ी का नाम है ट्रैप डोर स्पाइडर, जो कि अपना खूबसूरत बिल खोदकर उसके ऊपर एक जाल का दरवाजा बनाती है बड़ी मेहनत से, और इसके आगे अपने जाल से बनाए हुए लंबे लंबे तार बिछा देती है। फिर जैसे ही कोई कीड़ा आता है तो उसका वाइब्रेशन इन तारों से गुजरकर अंदर बिल तक पहुंचता है, और मकड़ी अपने पैर के बालों से इस वाइब्रेशन को समझती है और शिकार की लोकेशन का पता लगाती है कि वो किस साइड है, और फिर धप्पा।